नमस्कार। अगर सोते सोते सांस रुक जाए तो ये काफी खतरनाक साबित हो सकता है। डॉक्टरी भाषा में इसे स्लीप रिलेटेड ब्रीथिंग डिसऑर्डर्स या स्लीप एपनिया कहते हैं। आइए आज इसके बारे में ही बात करते हैं। साइंस कॉल लगाते हैं डॉक्टर संजय मनचंदा जी को। आप दिल्ली के सर गंगाराम हॉस्पिटल में डिपार्टमेंट ऑफ स्लीप मेडिसिन के चेयरमैन और सीनियर कंसल्टेंट हैं। नमस्कार डॉक्टर मनचंदा, बहुत बहुत स्वागत है आपका। नमस्कार। स्लीप रिलेटेड ब्रीदिंग डिसऑर्डर्स या इसे स्लीप एपनिया भी कहते हैं, तो ये क्या होता है और ये डिसऑर्डर किसी को कैसे हो जाता है? देखिए, पहली बात तो ये है कि स्लीप रिलेटेड ब्रीदिंग डिसऑर्डर इज बेसिकली अ कंटिन्यूम। एक तरह से जैसे है सिंपल स्नोरिंग से लेके रेगुलर स्नोरिंग से लेके अपर एयर रेजिस्टेंस सिंड्रोम, यानी जब इंसान की सांस घुटती है, बंद नहीं होती है, to apnea, which is apnea means basically stoppage of breathing. And when that happens during sleep, it is called sleep apnea. एक तरह से इसकी डेफिनेशन ये है कि जो है अगर 10 बार से ज़्यादा आपकी सांस हर घंटे में 10 सेकंड से ज़्यादा रुकती है, तो then it is a significant kind of a disorder. दूसरी चीज़ ये है कि the thing is कि this condition is a very common condition because say around 40% of the people snore. Snoring is yes, sir. वन ऑफ द कार्डिनल सिम्टम्स ऑफ स्लीप एपनिया, यानी मुख्य तरीके का एक सिम्टम है जिसको हम निगलेक्ट करते हैं बिकॉज मोस्ट ऑफ अस फील, हम ये मान के चलते हैं कि खराटो बड़ी नींद आ रही है तो बहुत अच्छी नींद आ रही है, जबकि ऐसा नहीं है। और क्योंकि ये हो रहा है बार बार और सारी रात में कई 100 बार होता है, तो ये पैसिवली जो है एक तरह से सांस रुकता है। सांस रुकने की वजह से ऑक्सीजन कम होती है and it puts pressure on your heart. So it is the single largest cause of essential hypertension. It is basically a big cause for developing diabetes or maybe propagating diabetes. It is one of the biggest causes for strokes. It is one of the biggest causes for roadside and industrial accidents because all that you need is a snooze on the wheel. आधे सेकंड का झटका काफी है या आधे मिनट से कम का झटका काफी है आपको किसी भी तरह के एक्सीडेंट के लिए। So a lot of accidents happen in people who have not been properly slept, and sleep apnea is one of the leading features. And of course ये ओबेसिटी के भी कारण बनता है। जहां तक ताल्लुक है आपका कि ये होता कैसे है, जी जी देखिए ऐसा है कि बुनियादी तौर पे तो जो आपकी फेशियल स्ट्रक्चर है, यानी आपके जो फेस का स्ट्रक्चर है, अगर आपका जो नीचे का जबड़ा छोटा है और पीछे है या फिर जिसका गर्थ ज्यादा है, तो एनीथिंग जो इस जगह को कंट्रीब्यूट करती है नैरोइंग के लिए, उसमें स्लीप एपनिया हो सकता है। तो सबसे पहली जो मिथ्या और धारणा है कि ये सिर्फ मोटे लोगों का डिजीज है, ऐसा नहीं है। इट कैन हैपन इन वेरी लीन एंड थिन पेशेंट्स आल्सो, बट डेफिनेटली ओबेसिटी कॉजेज दिस थिंग एंड ओबेसिटी इज बीइंग फेड बाय दिस थिंग। एक तरह का विशेष सर्कल है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। बिल्कुल। एक सिम्टम जो आपने स्नोरिंग बताया, और स्नोरिंग अगर इतना फटल है तो स्नोरिंग बहुत कॉमन भी है, तो इसको कैसे रोका जाए? क्या कर सकते हैं कि हम स्नोर ना करें रात को? देखिए ऐसा है, देयर इज नो रूल, बिकॉज अगर हम सोएंगे तो मांसपेशियां तो रिलैक्स करेंगी ही करेंगी, और जगह टाइट है तो स्नोरिंग होगी ही होगी। लेकिन उसके साथ अगर आपके सिम्टम्स शुरू हो जाते हैं, जैसे पहले एक तो स्नोरिंग है, दूसरा ड्राइनेस ऑफ माउथ है, उठ के पानी पीना पड़ता हो, जैसे ड्रूलिंग ऑफ सलाइवा है, नींद में थूक या लार निकलना है, रात को यूरिन के लिए उठना है, एसिडिटी या रिफ्लक्स होना है, सुबह उठ के थकावट रहना है, वेट गेन होना है, एंड पुअर कंट्रोल ऑफ हाई ब्लड प्रेशर, शुगर और नेचर में इरिटेबिलिटी। ये सारी चीजें जो है, अगर इनमें से 30% चीजें भी आपकी डेवलप होनी शुरू हुई है, तो इट इज टाइम टू फर्स्ट गेट इट डायग्नोस्ड। अगर वो है तो उसकी ट्रीटमेंट की जाए, अगर वो नहीं है तो देन फिर जो है लाइफस्टाइल चेंजेस से उसको ठीक करने की कोशिश की जा सकती है, लेकिन ओनली बेस्ड ऑन द प्रूफ। अगर हमारा प्रूफ ये कहता है कि आपकी सांस रुक रही है, बिकॉज देयर इज नथिंग एम्बिगुअस, ये कोई ऐसी चीज नहीं जो हम अंदेशा लगा रहे हैं। जब स्टडी करते हैं तो सामने आ रहा है कि भाई आपकी सांस रुक रही है, इतनी देर के लिए रुक रही है, ऑक्सीजन इतनी कम हो रही है, हार्ट रेट इतनी फ्लक्चुएट कर रही है, सो इट इज राइट इन फ्रंट ऑफ अस एंड इट कैन बी टोटली ट्रीटेड। दैट इज द बेस्ट थिंग। ओके,
दैट्स गुड। तो क्या सॉल्यूशन, क्या क्योर है सर इसका, किस तरह का ट्रीटमेंट आप लोग करते हैं? देखिए, पहली बात ये कि क्योर से ज्यादा मैं इसको ट्रीटमेंट कहूंगा। हम्म। द क्वालिटी ऑफ लाइफ कैन चेंज इमीडिएटली, ऑलमोस्ट हम्म। इमीडिएटली। यानी आपकी जिंदगी की क्वालिटी जो है वो इमीडिएटली चेंज हो सकती है। तो पहले तो डायग्नोसिस करेक्ट होना चाहिए, उसकी सिवियरिटी मेजर करनी होती है। 5 से 15 बार अगर आपकी सांस हर घंटे में रुकती है तो वो माइल्ड कैटेगरी है। 15 से 30 बार जो है रुकती है तो उसको मॉडरेट कैटेगरी कहते हैं, और 30 से ज्यादा रुकती है तो वो सिवियर कैटेगरी है। हालांकि जो ट्रीटमेंट है वो तीनों का ऑलमोस्ट एक ही होता है, हम्म। लेकिन ये है कि हाँ, अगर बहुत माइल्ड है और आदमी ओबीज है और आदमी अल्कोहलिक है तो स्टॉपिंग ऑफ अल्कोहल, टाइमिंग ऑफ अल्कोहल स्पेशली, सोने से कम 4 घंटे पहले। और अगर जो है ओबीज है तो लूजिंग ऑफ वेट कैन हेल्प, बट ओनली इन माइल्ड केसेस इफ जी। दैट इज सो। अदरवाइज जो है हम स्लीप स्टडी करके जब देख लेते हैं कि कितनी दिक्कत पेश आ रही है, तो मॉडरेट टू सीवियर के अंदर हम जनरली एक मशीन लगाते हैं जिसे हम सीपैप कहते हैं। सीपैप का फुल फॉर्म है कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर सिस्टम। ये एक तरह से नाक पे, मुंह पे या ओवर द नोज, अंडर द नोज जो है किसी भी तरह के मास्क से लगती है, जो कि बिल्ट इन एक तरह से आपसे एयर फ्लो जनरेटर के साथ लगाई जाती है। तो जी। नींद के अंदर उसके सेंसर जो है नापते रहते हैं, जैसे ही एयर विड्थ कम होती है वो प्रेशर हम्म। रेज करके उसे खोल देता है, और जब कम की ओके। जरूरत होती है तो वापस भी कर देता है कम। तो वंस यू आर डूइंग दिस तो वो आपकी स्नोरिंग भी बंद हो जाती है, आपकी स्टॉपेजेस भी बंद हो जाती हैं, आपकी ऑक्सीजन की सैचुरेशन मेंटेन रहती है, यूरिन के लिए नहीं उठना पड़ता, रिफ्लक्स नहीं होता, सुबह उठ के बेटर फील करते हैं। एंड ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम आपके ब्लड प्रेशर और आपका जो ये है डायबिटीज का कंट्रोल बेटर होता है। अलर्टनेस, जी। एक्टिविटी भी बढ़ती है, क्योंकि इट इज ऑल्सो अ कॉज फॉर कार्डियक फेलियर, इट इज ऑल्सो अ कॉज फॉर योर कार्डियोमायोपैथीज, इट इज कॉज फॉर, मतलब जो चीजें भी सांस लेने के साथ जुड़ी हुई हैं उनके अंदर ये जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, जो बिल्कुल ठीक हो सकती है। जी। अभी आपने जैसे जिक्र किया माइल्ड और मॉडरेट तरह के, और उसमें इतने बार सांस रुकती है घंटे में इस तरह से, क्या हम खुद इसका पता लगा सकते हैं? कैन वी मेक आउट नहीं, दैट वी आर फेसिंग दिस? नो। नहीं, आप सिम्टम से ही पैसिवली आपको लगता है कि अब मैं थक जाता हूँ या थक हाँ। जाती हूँ, अब हम्म। जो है रात को यूरिन के लिए उठना पड़ता है, अब जो है आई एम नॉट फीलिंग फ्रेश इन द डे, आई फील स्लीपी वाइल ड्राइविंग, या सोते, या फिर जो है मेरे को बैठे लेटे लेटे सांस चढ़ने लगती है। तो वो चीज़ें आप देख सकते हैं, क्योंकि ये एक ऑब्जेक्टिव सोल्यूशन है, ऑब्जेक्टिव जी। स्टडी है, सब्जेक्टिव नहीं है। डॉक्टर मनचंदा, कि जो भी आप ये बता रहे हैं हमें सिम्टम्स, ये बहुत सारे लाइफस्टाइल रिलेटेड सिम्टम्स हैं जिसको हम और चीजों से रिलेट करके देखते हैं, लाइक वर्क स्ट्रेस है इसलिए रात को नींद नहीं आ रही है, या बार बार नींद खुल रही है, उठना पड़ रहा है। बहुत सारी चीजें क्या है, लाइफस्टाइल स्ट्रेस और उन चीजों के सिम्टम्स भी ऑलमोस्ट सेम होते हैं। तो कब हाँ, पता चले ऐसे कि आपके पास आना है? अगर एक व्यक्ति जो है, क्योंकि तकरीबन 82 से 85 किस्म के स्लीप डिसऑर्डर्स हैं, सो दे आर नॉट लेस। हाँ। प्रॉब्लम ये है कि इंसोम्निया अलग है, रेस्टलेस लेग सिंड्रोम अलग है, उसके अलावा जो है ड्रीमी स्लीप अलग है। तो स्लीप की डिस्टॉर्शन तो कई लेवल से हो सकती है, लेकिन अगर ये स्नोरिंग के आदमी में होती है तो इट इज टाइम इमीडिएटली टू, और इनफैक्ट लॉन्ग स्टैंडिंग एनी स्लीप डिसऑर्डर, जैसे कई चीज होती है, इमोशनली कोई प्रॉब्लम आई फैमिली के अंदर तो आपने थोड़ी देर के लिए आपको नींद नहीं आई, इट इज ओके, 5-10 दिन, दो हम्म। हफ्ता 3 हफ्ता, इट्स फाइन। लेकिन अगर ये कंटिन्यू करती चली जा रही है 2 महीने, 5 महीने, साल, 1.5 साल, 2 साल, then it is time to go to a sleep specialist, get yourself investigated and do the proper treatment। उसका रीजन ये कि बजाय इसके कि आप नींद की गोलियां फांकते रहें, you should try to take the medication which is the correct medication for that। यस यस, एंड फॉर दैट यू हैव टू विजिट अ डॉक्टर। आखिर में क्या कुछ एहतियात या कुछ होम रेमेडीज या डाइट ऐसा कुछ आप सजेस्ट करना चाहेंगे अगर कोई इस तरह देखिए, की प्रॉब्लम्स में आ रहा है तो? अगर आप स्नोरर हैं तो पहली चीज तो है वेट गेन अवॉइड कीजिए। ओके। दूसरा जो है, इवनिंग के अंदर या अदरवाइज अल्कोहल का यूज मिनिमाइज कर दीजिए। स्मोकिंग एक स्टिमुलेंट है, अगर आप रात को लेते हैं तो इट डिलेज योर स्लीप, यस। एंड ऑल्सो क्योंकि वो इन्फ्लेमेशन कॉज करता है, उसकी हीट जो है, तो अंदर का टिश्यू भी जो है वो जो है
और निचुड़ जाता है जैसे, या तंग हो जाता है, तो उस वजह से भी ये बढ़ सकता है। दूसरी तो ये हैं जिसके अंदर आपको पहले से देखना, नींद की गोलियां अगर आप स्नोरर हैं तो बिना टेस्ट के मत लीजिए किसी भी प्रकार की, क्योंकि नींद की गोलियों का असर होता है एक तरह से सॉफ्टनिंग ऑफ मसल्स मांसपेशियां ढीली पड़ेंगी जैसे अल्कोहल के बाद पड़ती हैं, तो वो जो है कोलैप्स में ज्यादा जाएंगी, क्लोजर ज्यादा होगा और लंबा होगा, क्योंकि ब्रेन भी सो चुका है इन दवाइयों के असर में। इवन ब्रेन जो बचाने वाला ऑर्गन है, इट गेट्स नॉक्ड ऑफ। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम जो है इन चीजों से बच के रहें अगर आपको स्नोरिंग हो रही है तो। कुछ और खास जो आप हमारे दर्शकों को बताना चाहें इस पर्टिकुलर डिसऑर्डर से रिलेटेड? बिल्कुल, पहली चीज यही है कि इसको जो है नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, एंड स्पेशली अगर आप सिम्टोमेटिक हैं। अगर आप, जैसा मैंने आपको बताया कि आपका गला सूखता है, आपको स्नोरिंग होती है, आपको यूरिन के लिए उठना पड़ता है, आपकी एसिडिटी होती है, नॉन रिफ्रेश्ड रहते हैं, सारा दिन नींद के झटके आते रहते हैं, your blood pressure and sugar is not getting controlled nicely, it is time to go to a sleep doctor, get yourself investigated, see, because it is 100% treatable. And that is the best part. Quality of life will change less than in 2 days. He will be a different person, he or she will be a different person. Okay. So that is where it is very important and rewarding that way. Yes, of course. Thank you so much, Dr. Manchanda. इस साइंस कॉल के लिए आपने समय निकाला, आपका बहुत बहुत धन्यवाद. Thank you very much.